चलिए स्पीड से चलिए, कोई दिक्कत नहीं, नॉर्मल चलिए ऐसा। ठीक है, एक बार लेट से वेट। हल्का हल्का है, ठीक है ठीक है। पहले कोई झंझनाहट वाला दर्द तो नहीं, पहले से कितना रिलीफ हो गया? अच्छा लगे? नहीं, अगर जैसे 100% में से 100% में से पहले से कितना प्रतिशत आराम होगा? पूरा समझो आराम हो जाता। पूरा नहीं, अगर कुछ तो मतलब 60, 70, 80, 90% हाँ, ऐसा 90% आराम। झंझनाहट करते तो खत्म है इसकी। दो बार देख चुके ना आप? ठीक है, बेटर है पहले से, मतलब संतुष्ट है ना आप? अच्छा ठीक है।